studying in PM Dhawan Adarsh Vidyalaya, a part of Punjab Association. I'm going to perform about to inculcate family and human values. Mata, Pita, Guru, Dev. जिस घर में मिट्टी मुल्तानी, जिस घर में मटके का पानी, जिस घर में तुलसी की पूजा, जिस घर में मीठा घर बूजा, जिस घर दाढ़ी के किसे उस घर के आओवे, जिस घर में सुनने की आकर, जिस घर में सहने की ताकत, जिस घर में आद्वात का डेरा, जिस घर में पंछी का फेरा, जिस घर में गीता रामायण, उस घर भर से नखड़ नारायण, जिस घर में आटे की चक्की, जिस घर में इमते हों पकी, जिस घर में नारी का मान, जिस घर में पुरुषों की शान, जिस घर में सूरज की किरणें, उस घर में खुशियों की जरने, जिस घर में मेहमान वाजी, जिस घर में
काजी जिस घर में डलिए कासीना जिस घर में तुम धाजलजीरा जिस घर में चंपा की ढाले उस घर की भाई बात निराली जिस घर में चप्पी चहर चल्ला जिस घर में बच्चों का हल्ला जिस घर में चूड़ी की घन घन जिस घर में पायल की चन चन जिस घर में मैना कजरारी उस घर की महिमा न्यारी उस घर की महिमा न्यारी उस घर की महिमा பள்ளியில் பனிரெண்டாம் வகுப்பில் படிக்கின்ற மாணவி IMCTF கோட்பாடுகளில் ஒன்றான ஆச்சாரிய வந்தனத்தை பற்றி சிந்திப்போம். நல்ல ஆசிரியர் தன்னுடைய சக்தியின் வாயிலாக நல்ல ஒழுக்கத்தை மாணவர்களிடம் ஏற்படுத்த முடியும். தேசத்தை வடிவமைப்பவர், வரலாற்றை உருவாக்குபவர், மனிதனை மனிதனாக்குபவர், தேச எல்லைகளை கடந்து உலக உண்மையை ஏற்படுத்துபவர், நாகரீகத்தை பேணி காத்து வரும் தலைமுறைக்கு அளிப்பவர் போன்ற பல பணிகளை செய்பவர் ஆசிரியர். கல்வி முறையின் வலிமை மிக்க சக்தியாக திகழ்பவர் ஆசிரியர். ஆசிரியர் இல்லாத கல்வி என்பது ஆன்மா இல்லாத உயிர், ரத்தமும் சதையும் இல்லாத எலும்புகூடு, உட்பொருள் இல்லாத நிழல் போன்றது. ஆசிரியர் தன் மனித பண்புகளை கொண்டு சமூக சீர்திருத்தவாதி என்ற நிலையில் இருந்து குழந்தைகளிடையே மனித தன்மையும் சமூக மாற்றத்திற்கான பண்புகளையும் வளர்க்கின்ற மண்ணுலக கடவுள் என கூறி என் உரையை நிறைவு செய்கிறேன். நன்றி, வணக்கம். என் பெயர் பவித்ரா. நான் எம்ஜிஆர் ராஜேஷ் பள்ளியில் 12ஆம் வகுப்பில் படிக்கின்ற மாணவி. IMCTF கோட்பாடுகளுள் ஒன்றான ஆச்சாரிய வந்தனம் குறித்து இங்கு சிந்திக்கலாம். நல்ல ஆசிரியர் தன்னுடைய சக்தியின் வாயிலாக நல்ல ஒழுக்கத்தை மாணவர்களிடையே ஏற்படுத்த முடியும். தேசத்தை வடிவமைப்பவர், வரலாற்றை உருவாக்குபவர், மனிதனை மனிதனாக்குபவர், தேச எல்லைகளை கடந்து உலக உணர்வை வளர்ப்பவர், நாகரிகத்தை பேணி காத்து வரும் தலைமுறைக்கு தருபவர் போன்ற பல்வேறு பணிகளை செய்பவர் ஆசிரியர். ஆம், ஆசிரியர் இல்லாத கல்வி ஆன்மா இல்லாத உயிர், ரத்தமும் சதையும் இல்லாத எலும்புக்கூடு, உட்பொருள் இல்லாத நிழலை போன்றது. ஆசிரியர் தன் மனித தன்மைகளை கொண்டு சமூக சீர்திருத்தவாதி என்ற அடிப்படையில் குழந்தைகளுக்கிடையே மனித தன்மையையும் சமூக மாற்றத்திற்கான பண்புகளையும் வளர்க்கும் மனித கடவுள் என்று கூறி இத்துடன் என் உரையை நிறைவு செய்கிறேன். நன்றி. மேற்கத்தி கலாச்சாரத்தால் பாதிப்பட்டுள்ள எல்லோரும்
ஒரு நல்ல குடும்பம் ஒரு நல்ல சமூகத்தை உருவாக்க முடியும். ஒரு நல்ல சமூகம் நல்ல தேசத்தை உருவாக்க முடியும். நன்றி. மாதா பிதா குரு தெய்வம், மாதா பிதா குரு தெய்வம், மாதா பிதா குரு தெய்வம், மாதா பிதா குரு தெய்வம். ஆயில் தொடங்கு பாஷா நம்மை தளராதே காக்கும் தெய்வம்.
घर में मिट्टी मुल्तानी, जिस घर में मटके का पानी, जिस घर में तुलसी की पूजा, जिस घर में मीठा घर पूजा, जिस घर में दादी के किसे, उस घर के घर में सुनने की आदत, जिस घर में सहने की ताकत, जिस घर में अतवार तारेगा, जिस घर में पंछी का फेरा, जिस घर में रामायण, उस घर बसे न करनारायण, जिस घर में आटे की चक्की, जिस घर में ईंटे भों पक्की, जिस घर में नारी का मान, जिस घर में पुरुषों की शान, जिस घर में सूरज की किरणी, उस घर में खुशियों के झरने, जिस घर में मेहमान बाजी, जिस घर में काकी का काजी, जिस घर में दलिये का सीरा, जिस घर में कुंदा जलजीरा, जिस घर में चंपा के माता पिता गुरुदेवम, माता पिता गुरुदेवम, माता पिता गुरुदेवम, माता पिता गुरुदेवम, आयु तोडंगुन्नु भाषा नमस्ते, मेरा नाम परमिता है, मैं 8वीं कक्षा में पढ़ती हूँ। मेरे विद्यालय का नाम गिल आदर्श मेट्रिकुलेशन हायर सेकेंडरी स्कूल है। मैं IMCTF की छात्रा हूँ। IMCTF का पूरा विवरण इनिशिएटिव फॉर मॉरल एंड कल्चरल ट्रेनिंग फाउंडेशन है। IMCTF में नैतिक मूल्यों को विशेष महत्व दिया जाता है। आज मैं आपके सामने ऐसे ही एक विषय के बारे में बोलने जा रही हूँ, जिसका नाम है परिवार।
हर मनुष्य का आधार उसका परिवार होता है। वह अपना हर सुख और दुख अपने परिवार के साथ ही बांटता है। यदि परिवार है नहीं है तो हर इंसान अकेला पड़ जाएगा। परिवार से ही हर व्यक्ति की भावनाएं जुड़ी हुई हैं। एक खुशहाल परिवार एक अच्छे व्यक्ति को उत्पन्न करती है, जिससे एक अच्छे समाज का निर्माण होता है। एक परिवार में माता पिता की भूमिका बहुत अहम होता है। माता पिता ही एक परिवार की को सही दिशा की ओर ले जाते हैं। एक अच्छे परिवार का निर्माण अच्छे नैतिक मूल्यों से किया जाता है, जैसा कि अतिथि सत्कार, माता पिता का आदर और से बड़ों को सम्मान, गुरु की सेवा, वृद्धों की मदद आदि। अंत में मैं यह कहकर समाप्त करना चाहती हूँ कि मैं अपने परिवार से बहुत प्रेम करती हूँ। धन्यवाद। नमस्ते, मेरा नाम विश्वी शर्मा है।